क्या होता अगर हमारे इंडिया की सबसे ज्यादा पॉपुलर ट्रैक्टर्स कंपनी के ट्रैक्टर्स एक फैमिली होते, तो कौन सा ट्रैक्टर इनमें माँ बेटा और बाप होता? तो भाई नंबर 3 पे आती है महिंद्रा 575 DI। गाइस ये ट्रैक्टर सारे ट्रैक्टर की माँ होती, क्योंकि ये ट्रैक्टर हमारी माओ की तरह काफी ज्यादा मेहनत करके खेतों से अनाज उगाकर हम सबका पेट भरती है। और गाइस नंबर 2 पे आता है सभी ट्रैक्टरों का बेटा, जो की होता है आयशर 242। गाइस जैसे हमारे घर में हम बेटों की बिल्कुल इज्जत नहीं होती, वैसे ही ट्रैक्टर इंडस्ट्री में आयशर 242 की कोई भी इज्जत नहीं है। अब सारे ट्रैक्टर्स के बाप को देखने से पहले अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त हो तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो अभी करें, और कमेंट में दिल से 3 बार जय श्री राम जरूर लिख देना मेरे भाइयों। अब भाई फाइनली नंबर 1 पे आता है सारे ट्रैक्टर्स का बाप, जिसके सामने कोई भी ट्रैक्टर खड़ा तक नहीं हो सकता। और ये सारे ट्रैक्टरों का बाप कौन सा ट्रैक्टर है, ये आप मुझे कॉमेंट सेक्शन